ये देखिए गतिमान की गति, तो गतिमान की गति के साथ कॉफ़ी को एंजॉय कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू ML लाइफ। और आज हम लोग जर्नी करने वाले हैं गतिमान एक्सप्रेस से आगरा तक की। दिल्ली टू आगरा की जर्नी हम लोग बिल्कुल सुपर फास्ट स्पीड में करेंगे। तो चलिए जर्नी की शुरुआत करते हैं आप लोगों के साथ। आई होप आप लोग इस जर्नी को बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यस वेदिका, बोलो क्या बोल रही हो? यस। तो चलिए जर्नी की शुरुआत करते हैं। और सुबह के 7 बज रहे हैं और हम लोग निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन पे आ गए हैं। गतिमान एक्सप्रेस निजामुद्दीन से खुलती है, दिल्ली के निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन से खुलती है। तो हम लोग ये निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन पे आ चुके हैं। ये देखिए रेलवे स्टेशन निजामुद्दीन का। राइट साइड में आपको थम्सअप दिख जाएगा। 24 घंटे रेस्टोरेंट ये खुला होता है यहाँ का। तो अभी चलते हैं हम लोग प्लेटफॉर्म में। प्लेटफॉर्म नंबर 4 से हमारी गतिमान एक्सप्रेस खुलेगी। तो चलते हैं प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे। प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे हम लोग आ गए हैं और ये प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे हम वेट कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ से निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन। झांसी को जाने वाली गाड़ी संख्या 12,050 गतिमान एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय 8:10 पर प्लेटफॉर्म नंबर 4 से चलेगी। प्लेटफॉर्म नंबर 4 हमारा रिजर्वेशन C8 में है। तो चलते हैं अभी C8 के अंदर हम लोग। दिल्ली टू झांसी जाती है। हम लोग आगरा तक जाएंगे, आगरा तक की जर्नी को एंजॉय करेंगे। तो अभी 8:10 पर ट्रेन खुलने वाली है और ट्रेन खुलेगी फिर हम लोग इसके स्पीड का मज़ा लेंगे। ये कितनी स्पीड चलती है, मैक्सिमम स्पीड मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूँगा। तो अभी ब्रेकफास्ट भी सर्व किया जाएगा, तो मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगा इसमें क्या क्या सर्व किया जा रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद ML लाइफ की फैमिली को 10,000 तक पहुंचाने के लिए। थैंक यू सो मच। तो पहले तो हम लोग शौक से वीडियो डाला करते थे, जहां हम लोग जर्नी के लिए गए, जहां घूमने गए तो वो वीडियो डाल दिया करते थे। लेकिन 10,000 लोग हमारे साथ इस परिवार में आ गए हैं, तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई है कि हम आप लोगों के लिए कुछ जर्नी करें। तो फर्स्ट टाइम हम लोग सिर्फ आप लोगों के लिए इस गतिमान एक्सप्रेस में जर्नी कर रहे हैं, ताकि मैं आप लोगों को दिखा सकूं कुछ अच्छी जर्नी, कुछ अच्छा कंटेंट। तो बने रहिए हमारे साथ, हमारा साथ देते रहिए। हम लोग आपके लिए कोशिश करते रहेंगे, हमारी लाइफ में जो भी बेस्ट हो रहा हो हम आपको दें और आप उसको एंजॉय करें। और थैंक यू सो मच ML लाइफ की फैमिली को बड़ा करने के लिए। और हमें पूरी उम्मीद है कि ये फैमिली अभी और बड़ी होने वाली है। तो हमारे साथ बने रहिए, हमें सपोर्ट कीजिए और इस ML लाइफ फैमिली को बड़ा करने में हमारी हेल्प कीजिए।
आगरा तक की 750 रुपीज़ की टिकट है और उसमें ब्रेकफास्ट और ये पानी की बोतल अभी ट्रेन खुलने से पहले मिल गया। ट्रेन अभी खुली नहीं है। ये 8:10 और ट्रेन हमारी खुल चुकी है और खुलते ही मुझे लगता है ये पूरे स्पीड से ही खुल रही है, क्योंकि आते ही स्टार्ट होते ही इसका पिकअप नज़र आ रहा है। मुझे एक्साइटमेंट मेरी बढ़ रही है, पता नहीं कितनी स्पीड जाने वाली है। जल्दी ले लो। चलिए दिखाती हूँ मैं आपको कि हमें ब्रेकफास्ट में क्या क्या मिला है। सबसे पहले मैं ये बता दूँ, ये है नॉनवेज थाली और ये है वेज थाली। तो सबसे पहले मैं आपको नॉनवेज का दिखाती हूँ। नॉनवेज में ये फ्रेंच फ्राई, मटर और ऑमलेट है, ब्रेड है, बिस्किट है और ये है सॉस, ये जैम है, मफिन और जूस सॉस। ये नॉनवेज में मिला है। और वेज में ढेर सारे आइटम्स हैं। ये जस्ट लाइक डोसा का टाइप में दिया गया है। और ये सांभर है, चटनी है, उपमा है, ब्रेड है, बिस्किट है, बटर जो वेदिका खा चुकी है और ये मफिन है और जूस है। तो वेज में ज़्यादा आइटम है, नॉन वेज में कम आइटम है। कम आइटम मतलब सिंपली ब्रेड, बटर और ऑमलेट। अब मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ कैसा है। मैं फ्रेंच फ्राई बताती हूँ। अच्छा, फ्रेंच फ्राई का टेस्ट अच्छा है। ऑमलेट भी बढ़िया है। अब मैं इसका टेस्ट बताती हूँ। ये मैंने सांभर में डिप किया। ब्रेड में बिल्कुल अच्छा है। और ये जो चटनी होती है, ये चटनी का टेस्ट मैं आपको बताती हूँ। चटनी भी फ्रेश है, बहुत अच्छी है। और उपमा, उपमा भी अच्छा है। ओवरऑल सबका टेस्ट बहुत अच्छा है। ये देखिए गतिमान की गति, तो ये 160 की स्पीड पे चल रही है, इसलिए इसको बोलते हैं गतिमान एक्सप्रेस। 160 की स्पीड में जा रहा है ट्रेन। और ये चाय के लिए पानी आ गया है, तो अब हम लोग चाय पीते हैं। चाय और कॉफ़ी दोनों का ऑप्शन है। और ट्रेन बहुत बढ़िया स्पीड पे चल रही है, तो गतिमान की गति के साथ कॉफ़ी को एंजॉय कीजिए। ट्रेन की जर्नी को हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। पानी दे दिया इन्होंने और ब्रेकफास्ट दे दिया। ब्रेकफास्ट हम लोगों को दिखाई दिया और हम लोगों ने चाय भी पी लिया, कॉफ़ी भी पी लिया। ये आगरा, दिल्ली से आगरा 200 किलोमीटर का डिस्टेंस है, जो तकरीबन 1 घंटे 40 मिनट में ये तय करके सुबह 8-10 बजे निजामुद्दीन से खुलती है और 9:50 में हमें आगरा उतारेगी। और ट्रेन बिल्कुल स्पीड में चलती जा रही है। तो सब कुछ हमने देख लिया, तो थोड़ा हम इसका टॉयलेट भी देख लें, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले मैंने जर्नी की थी ट्रेन 18 की, जो बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेन खुली है इंडिया में और बिल्कुल हाई टेक्नोलॉजी वाली है। तो इसको हाई टेक्नोलॉजी नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये तो 1 साल पहले ये खुल चुकी है, लेकिन पुराने डिज़ाइन में बनी हुई है। तो दोनों का कंपैरिजन करके देखते हैं दोनों में कितना अंतर है। अगर स्पीड वाइज बोला जाए तो ये ट्रेन तो अभी सबसे हाई स्पीड इंडिया में चल रही है गतिमान। तो थोड़ा चलते हैं इसका टॉयलेट देखने के लिए। ये नल सही दिया हुआ है, क्योंकि जनरली ट्रेन में नल बंद हो जाते हैं।
वेस्टर्न टॉयलेट है। वेस्टर्न टॉयलेट है। दोनों ट्रेनों का टॉयलेट मैंने आपको दिखा दिया। आप कंपैरिजन कर सकते हैं। ये कंपैरिजन मत कीजिएगा कि ये ख़राब है, ये एक्चुअली ये पुराना है, वो नया है, वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से है और ये पुराना बना हुआ है। ट्रेन ये भी बहुत अच्छी है और इसकी सबसे बढ़िया मान स्पीड इसकी बहुत बढ़िया बहुत स्पीड चल रही है ट्रेन। फुल स्पीड चल रही है। तो अभी हम लोग कुछ देर में आगरा पहुंच जाएंगे। ट्रेन में जब भी जर्नी करें साफ़ सफाई का ध्यान रखें, गंदगी ना फैलाएं। राष्ट्रीय संपत्ति है हमारी, हम साफ़ सुथरा रखेंगे तभी ये साफ़ सुथरा रहेगी। तो चलते हैं, आगरा पहुंचते हैं, फिर बात करते हैं। तो वो भी चाहिए, कुछ भी ले सकते हैं हम लोग। बनाना तो खाना है, ले लीजिए। मैं नहीं खाऊंगा। ये फ्रूट्स भी इन्होंने सर्व किया है, बिल्कुल ला के रख दिया, जो भी आप ले सकते हैं। तो हमने फ्रूट्स ले लिया है। थोड़ी स्पेस की कमी है, अदरवाइज आज तक कभी किसी ट्रेन में फ्रूट्स नहीं मिले थे और इस ट्रेन में फ्रूट्स मिले हैं। तो हम लोग अब आगरा पहुंच गए, बिल्कुल टाइम से ट्रेन में पहुंचा है। 1 घंटे 40 मिनट की जर्नी, 750 रुपये का टिकट, ब्रेकफास्ट, चाय, सब कुछ बहुत ही बढ़िया जर्नी रही। और सबसे मज़ेदार चीज़ इसकी स्पीड 160 162 को मेंटेन किया। और हम लोग आगरा कैंट रेलवे स्टेशन उतर गए। ट्रेन अभी झांसी तक जाएगी, तो इसके बाद ग्वालियर और फिर झांसी पहुँचेगी। तो हमारी जर्नी यहीं पर समाप्त होती है। हम लोग चलते हैं अब सिटी में और मिलते हैं हम लोग आपसे अगली वीडियो में। अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके, बाय बाय।